दोस्तों, एएचयू का सिंपल मतलब समझाइए। एक बॉक्स जो कि हवा को ट्रीट करता है, यानी एएचयू एयर हैंडलिंग यूनिट। ये एक बड़ा सा बॉक्स होता है जिसमें फिल्टर्स लगे होते हैं, कूलिंग कॉइल्स होती है, हीटिंग कॉइल्स होती है और फैंस लगे होते हैं। तो ये फ्रेश एयर को फिल्टर करता है, इसके टेम्परेचर को एडजस्ट करता है और फिर डक्ट सिस्टम के थ्रू पूरे बिल्डिंग में, पूरे रूम्स में इसे सप्लाई करता है। समझ लीजिए ये बिल्डिंग का लंग्स के जैसे काम करता है। इसकी कंप्लीट वर्किंग विद डायग्राम्स एंड एनिमेशंस मैंने फुल डिटेल्स के साथ अपनी वीडियो बनाई है जो कि मेरे यूट्यूब चैनल पर है।